So all the students, today we are discuss your important topic, antiseptic and disinfector. So firstly, antiseptic, these are a chemical substance which is inhibition the growth or kill the microorganism on the living surface such as skin and mucous membrane. So on the other hand, disinfectant, these are a chemical substance which inhibition the growth or kill the microorganism on the intimate substance like a non-living thing, like a koi instrument, koi books, or house ka surface ho gaya, aap kitchen ko clean kar sakte ho. So instrument type, like a non-living thing. So characterize on an idea of antiseptic and disinfectant, like a केमिकली स्टेबल है, चीप है, नॉन स्टेनिंग है, डिस्ट्रॉय पोर्स एज वेल एज द रिमूविंग द माइक्रो ऑर्गेनिज्म. वी कैन यूज एज यूज फॉर द क्लीनिंग पर्पस, लाइक एक्टिव अगेंस्ट ऑल द पैथोजेंस, रिक्वायर इन ब्रीफ टाइम टू एक्सपोज, एक्टिव इन द प्रेजेंस ऑफ लाइक सम टाइम वी कैन यूज इन द एंटीसेप्टिक. सो एंटीसेप्टिक वी कैन यूज इन द प्रेजेंस इन ए ब्लड पस. तो मेनली हम एंटीसेप्टिक को यूज़ कर सकते हैं किसी इंजरी वाले पार्ट को क्लीन करने के लिए, क्योंकि इट कैन बी नॉट अब्जॉर्ब, बट सम टाइम इट कैन बी अब्जॉर्ब, देन इट कैन बी अ कॉज बाय द टॉक्सिटी. तो हम एंटीसेप्टिक को यूज़ कर सकते हैं क्लीनिंग के लिए, किसी वॉर्म को क्लीनिंग करने के लिए, किसी इंजरी को क्लीन करने के लिए, स्टरलाइजेशन के लिए. सो एंटीसेप्टिक एंड अदर एडिशनली हम यूज़ कर सकते हैं रैपिड इन एक्शन, लाइक के प्रोटेक्शन करने के लिए, किसकी स्किन की, और पॉसिबली किससे, इन्फेक्शन से प्रोटेक्शन करने के लिए, रिड्यूस करने के लिए इन्फेक्शन को. सो इट इज़ ए मेनली नॉन इरीटेशन टू टिश्यू. सो मेनली जो एंटीसेप्टिक इज़ ए नॉन ऑब्जॉर्वर मटेरियल, बट सम टाइम इट कैन बी ऑब्जॉर्व, इफ absorb then it can be a produce and cause of the toxicity. So phenol, these are earlier used is referred to a standard. So it can be used for the cleaning of the surface and non-living system, like a instrument and other laboratory product we can use in the hospital for the cleaning purpose. So it can be used for the inhibition the growth of microorganism and as well as the kill the microorganism on the surface, like हम इसको use कर सकते हैं किसी surface को clean करने के लिए, like washroom में, kitchen में, hospital में, biological में, और food industry में. So it can be used for the cleaning purpose and as well as in free from the microorganism. तो ये हमें mainly क्या काम करता है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ को इनहिबिशन करेगा, तो वो एरिया जो है वो कंटेमिनेट नहीं हो पाएगा. तो सम टाइम हम इसको फूड इंडस्ट्री में यूज़ करते हैं कि जो क्या करे, कंटेमिनेट ना होने दे माइक्रो ऑर्गेनिज्म को, किसमें, फूड में. सो नेक्स्ट वन इज़ दी एरोसोल, लाइक इट कैन बी यूजिंग फॉर आल्सो क्लीनिंग पर्पज. सो मिथाइल डेरिवेटिव ऑफ फिनॉल, सो इट इज़ ए लेस डैमेजिंग टू द टिश्यू देन फिनॉल. सो व्हेन वी सम टाइम वी कैन यूज फॉर द ट्रीटमेंट लाइक स्टरलाइजेशन, सो इट कैन बी ए हेल्पिंग फॉर द किल द माइक्रो ऑर्गेनिज्म एंड डेड पार्टिकल्स इज फ्री फ्रॉम द माइक्रो ऑर्गेनिज्म. सो इट कैन बी ए मोर एक्टिव, 3 to 10 times मोर एक्टिव दैन कहते नो फिनॉल नो. सो यूज फॉर द इट कैन बी यूज फॉर एज ए डिसइनफेक्टली, लाइक वी कैन यूज फॉर दी सरफस, इंस्ट्रूमेंट, लेबोरेटरी प्रोडक्ट. सो नेक्स्ट वन इज दी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट. सो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट दीज आर, आई ऑलरेडी टोल्ड यू ऑल द स्टूडेंट, सो दीज आर प्रोडक्ट वी कैन यूज फॉर दी किल द माइक्रो ऑर्गेनिज्म एंड एज वेल एज दी क्लीनिंग पर्पज. So mainly we can use for the cleaning purpose because sometime microorganism in a contaminate, like it can be a harm for the skin and as well as it can be a cause the many type of infection. So that reason we can use for the antiseptic and as well as the
we are using the disinfectant. So these are two products which can inhibition the growth and as well as kill the microorganism on living system and as well as the subject. So non-living system such as like books, table, instrument, or living system like we can use the antiseptic like cleaning of the injury part, cleaning for wound. So these are the difference between. So oxidation agent we are used also in high water soluble. So it can be easily used for the cleaning purpose. So action is slowly and high concentration. So use for the like a wound ko clean karne ke liye, or sometime it can be produce irritation because it can be highly water soluble. So it can also use in the disinfectant like a water in pond. So इसको हम disinfectant भी use कर सकते हैं. Hydrogen peroxide. So laboratory is it can be oxygen which is oxygenation and it can be help in the losing and removing the like air wax. हम इसको mainly use कर सकते हैं कान को आपके ears को clean करने के लिए because hydrogen हम mainly hydrogen peroxide use करते हैं हमारे एयर को एयर में से वैक्स को रिमूव करने के लिए एयर में कोई इन्फेक्शन ना हो जाए तो डेट कैन आल्सो यूज इन दी एंटीसेप्टिक. तो इट कैन बी यूज हम इसको डायरेक्टली वॉम्ट पे भी यूज़ कर सकते हैं क्लीनिंग पर्पस के लिए. इट कैन बी रिमूव कर देगा ये फ्री माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ऑन दी सरफेस. सो नेक्स्ट वन इज हैलोजन. हैलोजन लाइक के आयोडीन, क्लोरीन, क्लोरोफॉर्म्स. सो दीज आर प्रोडक्ट अंडर दी इन दी हैलोजन. सो फर्स्टली आयोडीन इज ए रिपल्ली एक्शन लाइक के इट कैन बी यूज इन द ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबॉडी लाइक के इट ओनली सरफेस नॉट फॉर इनसाइड यूज इट इज ए आउटसाइड यूज. सो ब्रॉड स्पेक्ट्रम एजेंट सो इट कैन बी किल द माइक्रो ऑर्गेनिज्म एंड एज वेल एज डिस्ट्रॉय द स्ट्रक्चर ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऑन द सरफेस. ऑन द सरफेस लाइक ए skin mucous membrane. So act by the iodination and oxygenation in the microbial in protoplasma. So say mainly mechanism kya hai protoplasma uski plasma ke sath concentration kar leta hai microorganisms se aur destroy kar deta hai uski structure ko. So use for hum isko use kahan kar sakte hain jahan cut lage ho skin pe cut minor injury mein determining karne ke liye skin ko before surgery. तो और मेनली इसका साइड इफेक्ट क्या है हाई कंसंट्रेशन है सम टाइम इट कैन बी बर्निंग सेंसेशन. तो कॉज क्या कर देता है बर्निंग सेंसेशन जिसके कारण क्या हो जाता है रेडनेस हो जाती है स्किन में इरिटेशन होनी हो जाती है. लेकिन मेनली हम आयोडीन को यूज़ करते हैं जहां पेशेंट को कोई माइनर इंजरी लगी हो लाइक के स्किन के ऊपर कोई कट लग गया या उसको स्किन को हम वॉश करने के लिए बिफोर सर्जरी मतलब सर्जरी से पहले हम उसको वॉश करने के लिए यूज़ कर सकते हैं. क्लोरीन सो क्लोरीन क्या है रिपल्ली एक्शन करती है और पोटेंट किसके लिए अगेंस्ट काम करती है इट आल्सो अगेंस्ट काम करती है किसको माइक्रो ऑर्गेनिज्म के और ये किल क्या करती है पैथोजन को विद इन दी 30 सेकेंड. तो दे 30 सेकेंड में माइक्रो ऑर्गेनिज्म को किल कर देती है ऑन दी सर्फस से. तो इट इज़ ए हाईली कंसनट्रेशन. Like other product like alcohol, ethanol. So these are the antiseptic agent. So like we can use for the cleaning agent at the 40-90% concentration. Like water के साथ हम 40-90% इसकी concentration बना के हम इसको as is use कर सकते हैं hand को wash करने के लिए sterilize करने के लिए hand को free करने के लिए microorganism से. तो वी कैन यूज़ इन द क्लिनिक पर्पस. हम अगर किसी माइक्रो लैब में काम कर रहे हैं तो हम उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म को क्लीन करने के लिए उस सरफेस से वी कैन यूज़ फॉर द इथेनॉल. सो इसमें 40-90% इथेनॉल को यूज़ किया जाता है वाटर के साथ मिक्सअप करके उसकी कंसनट्रेशन बना के. सो एक्ट बाय द पेसिपिटेशन लाइक ए बैक्टीरिया बेटीन. तो इट इज़ ए मेनली मैकेनिज्म क्या है इसका
इट कैन बी मैकेनिज्म एक्शन है इसका, बैक्टीरिया प्रोटीन के साथ बाइंडिंग करके उसकी प्रोटीन की सिंथेसिस को इनहिबिशन करके उसकी ग्रोथ को इनहिबिशन करना। तो सम टाइम इट कैन बी इरिटेंट, शुड नॉट बी अप्लाइड ऑन द म्यूकस मेम्ब्रेन, सो वी कैन नॉट बी डायरेक्टली अप्लाइड ऑन द म्यूकस मेम्ब्रेन बिकॉज इट कैन बी अल्सर और ओपन वॉर्म। सो हम इसको ओपन वॉर्म में और डायरेक्टली अप्लाई नहीं कर सकते किसी म्यूकस मेम्ब्रेन बिकॉज इट कैन बी हाईली वाटर अब्जॉर्प्शन। सम टाइम हम एसिड लाइक बोरिक एसिड को यूज़ कर सकते हैं, इट इज़ ए वीक एंटीसेप्टिक बिकॉज इट कैन बी ए बैक्टीरियोस्टैटिक, तो इसको हम वीक एंटीसेप्टिक के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। यूज़ फॉर द माउथ वॉश एंड इरीटेशन ऑन द आई, सम टाइम इट कैन बी ए कॉज इन द इरीटेशन। जब हम एसिड को स्मेलिंग करते हैं तो वो क्या कर देता है, उसके जो वॉर्म हैं जो वेपर्स हैं वो हमारी आंखों में जाके इरिटेशन प्रोड्यूस कर सकते हैं, तो इसलिए हम इसको वीक एंटीसेप्टिक में यूज़ करेंगे। लाइक ए पेशेंट कैन बी सफर फ्रॉम लाइक ए वॉमटिंग, एब्डोमा पेन, डायरिया ऑन दिस सिंथेटिक अब्जॉर्प्शन।